दोस्तों, आज हम पुरानी खांसी जो लंबे समय से बनी हुई होती है या कुकर खांसी या जिस खांसी में खून आता है उसको दूर करने का उपाय आपको बता रहे हैं। इसके लिए बस कुछ नहीं करना है, आप बाज़ार से बासावले ले आएँ। बासावले कई कंपनियां बनाती हैं, दीनदयाल, वैद्यनाथ, डाबर। कुछ कंपनियां इसको ग्रेन्यूल फॉर्म में बनाती हैं, कुछ इसे अवले या चटनी की तरह बनाती हैं। दोनों ही तरह का बासावले अच्छा कार्य करता है, परंतु जो चटनी की तरह का बना हुआ अवले होता है वह ज़्यादा अच्छा कार्य करता है। इसके लिए वैसे आपको दिन में 3-4 बार 1-1 चम्मच बासावले का सेवन करना है और इसका ध्यान रखें कि ऊपर से ठंडा पानी ना पिएं, हो सके तो गुनगुना पानी ही पिएं। बासावले में बासा या एथातोडा वैस्का के पत्तों के स्वरस से बनाया जाता है और इसमें साथ में पिप्पली चूर्ण भी मिलाया जाता है। शुगर या डायबिटिक पेशेंट ध्यान रखें कि इसमें इसका सेवन ना करें, क्योंकि इसमें शर्करा की मात्रा होती है।